कितने साल से हो भाई आप? मैं इधर 3 महीना हुआ। तो हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग और आप सभी का मेरे व्लॉग में स्वागत करता था। और आज क्या करना है, तो सबसे पहले तो मेरा बाइक है ना, उसमें वायर कट हो गया है, जो आगे आता है वही, तो वही रिपेयरिंग कराने जाना है। तो वायर कट हो गया है, तो उसी के लिए मेरे को जाना है आज पाटन। तो वहीं पर जाके मेरे को ये वायर कट हो गए हैं, दिखाता हूँ आपको। ये देखो, बाइक के सारे वायर कट हो गए हैं, तो वही कराने जाना है। और चलते हैं, मैं और राकेश भाई दोनों जाते हैं। तू उतर जा भाई। गाइस, अभी राकेश भाई भी तैयार होकर आ गए। राकेश भाई, चलेंगे मेरे साथ? यस यस, चलेंगे। चलेंगे ना? हाँ, तो चलो चलते हैं अभी। तो निकलते हैं अभी। Close your eyes. तो गाइस, अभी हम शोरूम में आ गए। कितनी सारी गाड़ियाँ हैं यहाँ पर। तो गाइस, यहाँ पर एक लफड़ा हो गया है। जो शोरूम में वायरिंग लेने के लिए आया था मैं आई स्मार्ट बाइक की, वो भी मिल नहीं रही है। इन्हों के पास है नहीं अभी। तो देखते हैं क्या होता है। पापा को फ़ोन किया है, वो क्या कहते हैं, बाहर कहीं नखाना है या यहीं पर नखाना है। तो अभी पापा का फ़ोन आया था और उन्होंने कहा कि बाहर कहीं पर देखो, कहीं पर मिलता है तो। राकेश भाई, अभी बाहर चलते हैं यार। 1 hour later. तो हम अभी महसाना में हैं और पाटन से सीधा महसाना आ गए थे। वहाँ पर कहीं पर भी मिला नहीं, तो सीधा वहीं पर ही आ गए। तो गाइस, अभी क्या है कि हमको थोड़ी भूख लगी है, मेरे और राकेश भाई को। कुछ खाते हैं, तो अभी वड़ा पाव खाने चलते हैं। तो आज तो राकेश भाई पार्टी देंगे। In this crazy world I don't belong. I see fire burning but I close my eyes. Everything is falling out of place. I see राकेश भाई, मैं कॉलेज में आता हूँ तो यहाँ पर ही खाता हूँ वड़ा पाव, जो भी है। फेमस है क्या? हाँ, ऐसा है। I'm fine. I am nobody. कितने साल से हो भाई आप? मैं इधर 3 महीना हुआ। आपको 3 महीना हुआ? इधर शॉप हाँ चालू हाँ, करते हुए। बरोबर। मेरे नंबर का है, मेरे नंबर का है। हाँ। पार्सल है खाने का अभी। थैंक यू। Trying to be cool, just trying to be in this. Tell me, are you too? Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby. 1 hour later. तो गाइस, अभी क्या है कि बाइक सर्विस हो गई है। ये राकेश भाई यहाँ पर खड़े हैं, थोड़ी पानी पूरी खा रहे थे, तो अभी खड़े हैं। तो अभी हम निकलते हैं, घर की ओर जाते हैं। ऊंजा में भी थोड़ा काम है राकेश भाई को, तो राकेश भाई वो ख़त्म करेंगे, फिर घर चलते हैं। 1 hour later. तो गाइस, अभी 9:45 हो रहे हैं और अभी मैं घर पर आ गया हूँ। ऊंजा में राकेश भाई को काम था, जिसके लिए हमको देर लगी है। और अभी खाने बैठते हैं थोड़ी देर में। आज तो पूरा दिन भाई बहुत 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 ऐसे काम में ही चला गया है।
अभी खाना खाते हैं, खाने के बाद देखते हैं क्या करना है। 10 minutes later. तो गाइस अभी मैंने खाने के बाद मैं ऐसे ही घूमने के लिए बाहर निकला हूँ, तो यश मेरे साथ में। भाई आज तूने क्या किया पूरा दिन? कुछ नहीं यार, कॉलेज गया था। और फिर कुछ नहीं, तुम्हारे पास आया था ना दुकान में। हाँ दुकान पर आए थे, मैं बाहर महसाना जाके सीधा दुकान गया था और फिर घर आया। तो तुझे मालूम है एक बार हम क्या? यहाँ पर आए थे घूमने के लिए। हाँ। हम घर जा रहे थे। हाँ। और बीच में एक कुत्ता सो रहा था। हाँ। उस पर मेरा पैर पड़ गया। हाँ मेरे को पता है। वो बहुत डेंजर सीन था यार। हाँ तो रुक क्यों गया पर? जोरदार यार, कड़क सीन था, मेरे को पता है। मेरे को अभी हंसी आ रही है। अरे मैं पूरी रात हंसा हूँ यार। यार जोरदार। भागने के लिए दो हाँ आ गए। मेरे को पता है तू कितना उछला था उस दिन, मेरे को पता है। वो साथ में मिट था, चिंटू था, सभी लोग थे, पता है ना। और अभी क्या हुआ है तेरे को अभी भी क्यों हुआ है? तेरे सामने सामने वहाँ पर पापा बैठे हुए हैं, तो तू दौड़ के यहाँ पर क्यों आ गया? यार नहीं यार, बोलते हैं यार क्या इतनी रात को क्यों घूम रहा है यार। हाँ तो गाइस अभी हम सीधे ही जा रहे हैं, बस ऐसे ही घूमने निकले तो सीधे ही जा रहे हैं। Feel like diamond, pretty that I can focus. Feel like diamond, shining that I can lose with. Feel like diamond, pretty that I can focus. Feel like diamond, shining that I can lose with. Feel like diamond, pretty that I can focus. Feel like diamond, shining that I can lose with. तो गाइस अभी मैं घर पे आ गया हूँ और आपको व्लॉग अच्छा तो प्लीज़ यार इस व्लॉग को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करो, कमेंट करो। कमेंट करना तो भूलना ही मत, कैसा है व्लॉग। कुछ नया डालना हो तो उसमें भी मेरे को कहो कमेंट करके कि कुछ नया लाओ भाई, कुछ नया करो वैसे। और व्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ यार लाइक करना, कमेंट और शेयर एंड सब्सक्राइब का बटन तो ज़रूर दबाना। और थैंक यू सो मच वॉचिंग माई व्लॉग। थैंक यू, आपने मेरा व्लॉग लास्ट तक देखा। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।